हेलो एवरीवन, साइशी देगी, वेलकम टू माय चैनल। सो आज है ट्यूसडे और मैं अपने ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ सुबह 7 बजे से। तो कल से तो यहाँ कंटिन्यू बारिश हो रही है और सडनली टेम्परेचर इतना डाउन हो गया है, इतना ठंड बढ़ चुकी है यहाँ। और वैसे सुबह शाम वाली ठंड तो काफ़ी टाइम से हो रही थी, मतलब 10-15 दिन से हो रही थी, बट जो भी दिन में भी ठंडा लग रहा है ये कल से ही सडनली स्टार्ट हुआ है। तो मैंने ये वुलन टॉप निकाल लिया है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो रहा है। और बाकी जो गर्म कपड़े हैं, मतलब ठंडी वाले कपड़े हैं, वो हम निकालेंगे जिसे धूप आएगी, पहले उनको धूप दिखाएंगे, उसके बाद ही पहनना स्टार्ट करेंगे। तो फिलहाल मैं अपने बालों में लगा रही हूँ तेल, क्योंकि आज मैं करने वाली हूँ हेयर वॉश। तो पहले मैं अपने बालों में तेल लगा लेती हूँ, अच्छे से चम्पी कर लेती हूँ और साथ में मैं गीज़र भी ऑन कर लेती हूँ, पानी भी टाइम से गर्म हो जाए। गाइस, मेरे बालों में चम्पी हो चुकी है डन। 1-2 घंटे बाद मैं हेयर वॉश करूंगी, तो उस बीच में मैं अपना काम कर लेती हूँ, जो मेरा डेली का काम है। तो घर की सफाई हो चुकी है, अब मैं कर रही हूँ नाश्ता। तो फिलहाल नाश्ते में बना है आज की सब्जी और रोटी और 1 गिलास भर के चाय, क्योंकि मुझे नाश्ते में चाय थोड़ी ज्यादा इच्छा। तो दोस्तों, बड़ी मुश्किल से आज थोड़ी सी धूप आई है, तो आज भी मैं बाहर आई हूँ। और आज ये लोग भैया लोग भी यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी आप देख सकते हो काम कहाँ तक पहुँचा है। इन दोनों को देखो, पीछे पीछे हर जगह आना होता है इनको भी, पीछे पीछे। तो अभी हम चलते हैं बाहर, क्योंकि मुझे हम लोगों ने थोड़ा, मम्मी ने मतलब किचन गार्डन में थोड़ी सी भिंडी लगा रखी है, तो वो हो रखी है, तो मम्मी कह रही उसको तोड़ के लिया। तो अभी हम चलते हैं बाहर। दोस्तों, ये भिंडी आ रखी है हमारे यहाँ। इस सीजन तो हमने भिंडी खरीदी नहीं है, जितनी भी भिंडी हमने खाई है वो सब मेरी मम्मी के किचन गार्डन से खाई है। तो और भी चीज़ ला रखी है मम्मी, जैसे कि ये मूली के और पालक और ये सरसों के, ठीक है, ये सारी बीज ला रखी है। बट मौसम हम लोगों को ये बोने ही नहीं दे रहा है, खुदाई कर रखी है, तो इसलिए हमने थोड़े बाहर खुदाई कर रखी है। बट वो पूरी इसलिए नहीं हो पाई क्योंकि बहुत बारिश हो रही थी। तो दिखाती हूँ आपको हमने कितना कर लिया है काम। यहाँ पे थोड़ा बहुत तो खोद लिया है हमने, बारिश के बाद हम यहाँ पे खोद ही नहीं पाए। बट आज थोड़ा ठीक लग रहा है मौसम, तो देखते हैं आज क्या पता कंटिन्यू करें यहाँ पे काम। और ये हमारे हो रखे थे मक्के हुए थे इस बार, तो बहुत सारे मक्के हुए थे हमारे यहाँ। मैंने कहा ये भी मस्त धूप का मजा ले रहा है, जो ही धूप सेक रहे हैं लोग भी। दोस्तों, अभी मैं जा रही हूँ ऊपर, क्योंकि फर्स्ट फ्लोर में ना बारिश की वजह से बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था, तो मैं सोच रही हूँ वहाँ पे थोड़ी सफाई कर देती हूँ। बहुत मिट्टी हो रही है यहाँ पे। तो आज हम इसको सफाई करने वाले हैं। ये हमने भी ऐसी टेम्परेरी यहाँ पे दरवाज़ा लगा रखा है, मतलब ये ना, ये ख़राब वाला पीस था, तो हमने इसको यहाँ पे रख दिया है। इसलिए रखा हमने यहाँ पे, वैसे इसका कुछ लुक यहाँ पे से ऐसा था। ये हमने गमलों के लिए रखा है, गमले रखने के लिए बनाया है ये वाला साइड, बट यहाँ पे हमने दरवाजे से रखा है, क्योंकि ये जो स्पेस है ना खुली, यहाँ पे एक दिन माऊ बैठ रखा था, और माऊ को हाइट का बिल्कुल भी फोबिया नहीं है, ये बार बार नीचे झाँक रहा था, तो हमें डर लग रहा था कि कहीं गिर ना जाए। इसलिए जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे तब इसको हटा देंगे हम यहाँ पे से। डर लगता है ना कि कहीं गिर ना जाए ये लोग, क्योंकि माऊ को हमारे बिल्कुल भी डर नहीं है, हाइट का बिल्कुल फोबिया नहीं है, वैसे बैठ के नीचे झाँक रहा था, तो उस दिन से हम थोड़ा डर गए हैं। हमने सोचा इसको रख देते, टेम्परेरी बेस में रखा हमने इसको यहाँ पे, फिर जैसे माऊ जो थोड़े बड़े होंगे तो हम इसको हटा देंगे। और ये देखो कितना प्यारा हुआ है, वाओ, बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो ये तो पुराना हो चुका अब थोड़ा, और ये तो बिल्कुल ही झड़ गया है, बट ये नया नया हुआ है अभी। अभी भी मौसम कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं हुआ, कभी कभी धूप आ रही है, फिर बारिश जैसा मौसम हो रहा है। एक बार तो मम्मी ने यहाँ पे पानी डाल दिया है, अब मैं ज़रा यहाँ पे वाइपर मारती हूँ, पहले सारी मिट्टी जितनी भी हो रखी है सब निकालती हूँ।
दोस्तों इस वाले जो मैंने ये अलग रोज़ कल लगाया था प्लांट, इसमें 2 कलियाँ आ चुकी है। ये येलो वाला है, जब येलो कलर के फ्लावर आएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी। एक ये आ रखी है और एक ये है। फिलहाल पहाड़ियाँ देख सकते हो आप, बारिश के बाद कितनी सुंदर लग रही है। और हमारे घर के आसपास का ये व्यू है। इसको देना मम्मी, क्या है? नहीं, क्यों परेशान करते रहते हैं। तो यहाँ पे हमारे एक गमले के नीचे हम लोगों ने ये ऐसे प्लेटें रखी थी, तो एक कम पड़ गई है। तो फिलहाल मम्मी यहाँ पे अभी बाल्टी का ढक्कन से थोड़ा जुगाड़ कर रही है। हाँ, बाद में लेकर आ जाएंगे ना, बट अभी फिलहाल कर रही है क्योंकि जब पानी क्योंकि पानी निकलना ही बहुत ज़रूरी है गमले के अंदर से, वरना ये पूरा प्लांट को सुखा देता है। इसलिए फ़िलहाल इसको हमने अभी रख रखा है क्योंकि इतना अच्छा हो रहा है ऑलरेडी, तो इसको हम चाहते नहीं है कि ख़राब हो। इसलिए फ़िलहाल हमने इस पर भी बाल्टी का ढक्कन रखा है। तो अभी हम चलते हैं नीचे। चलो गाइस, नीचे चलो।